सुनीता जी, आज हम आपके लिए शायरी लेकर आए हैं। हमने बड़े प्यार से आपके लिए बनाया है, तो इस शायरी को पूरे ध्यान से सुनिएगा। वफा के रंगों में रंगी है हर शाम आपके लिए, वफा को रंगों में रंगी है हर शाम आपके लिए, है ये नज़र और हसास आपके लिए। महकते रहो आप सदा फूलों की तरह, महकते रहो आप सदा फूलों की तरह, है इस जिंदगी की हर सुबह और शाम आपके लिए, है इस जिंदगी की हर सुबह और शाम आपके लिए।